ये हमारे एक फॉलोवर की गाड़ी है टाटा अल्ट्रोस। इसमें ये जो डिस्क है ये आवाज़ कर रहे थे, सस्पेंशन में भी नॉइस थी, गाड़ी में गड़गड़ आवाज़ आ रही थी। तो जो ब्रेक की दबाने पे आवाज़ थी वो तो ये थी, डिस्क रोटर पर लाइनिंग है और ब्रेक पैड पे भी आपने देखा होगा लाइनिंग है। बाकी इसमें जो आवाज़ थी बहुत ज़्यादा नहीं थी, लिंक रॉड बुश वगैरह से इसकी आवाज़ ख़त्म हो जाएगी। तो लिंक रॉड बुश डाल देंगे हमने इसमें, जंपिंग रॉड के बुश। बाकी स्पार्क प्लग इसके चेंज होंगे। और जनरल जो सर्विस हो रही है वो ये होती है लिंक रॉड, ये सबसे पहले आवाज़ करती है। सबसे मैंने और भी वीडियो में आपको बताया होगा। इसमें एक ये बॉल जॉइंट होता है, ये कट जाता है इसके अंदर का ग्रीस। बाकी ये टर्निंग होके आप देखो डिस्क कितनी एकदम यूनिफॉर्म हो जाती है। ये इसकी लिंक रॉड चेंज कर दी है, ये देखिए इस टाइप से हो गई है अब एकदम क्लियर। अब ब्रेक की एफिशिएंसी भी बढ़ जाएगी। और जो ब्रेक पैड है इसमें काफ़ी लेदर था तो इसको ही साफ़ करके लगा देंगे, चल जाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें।